किसान शहर से एक नारियल का पौधा लाता है और बंदर नदी से पानी भरकर लाता है। फिर किसान एक गड्ढा खोदता है और उसमें नारियल के पेड़ को लगा देता है। फिर उसे बहुत सारा पानी डालता है। अब कुछ दिनों में बहुत सारे नारियल के फल लगाते हैं। बंदर और किसान नारियल को तोड़ते हैं और पटरी पर झूलते हुए नारियल का जूस पीते हैं। तभी एक भालू आता है और नारियल के पेड़ को उखाड़कर तोड़ देता है। ये देखकर किसान रोने लगता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब